we'll discuss about brief introduction of the disease और किस तेजी से ये बढ़ रही है, क्योंकि इंडिया क्या है, एक डेवलपिंग कंट्री है और हमारे पास डेवलप्ड कंट्रीज के मॉडल्स भी हैं। बहुत सी ऐसी कंट्रीज हम देखते हैं, डेवलप्ड कंट्रीज, जहाँ के ऊपर एलर्जिक प्रॉब्लम्स हमारे देश से भी ज्यादा है। तो उससे भी कुछ इन्फरेंस निकलता है कि कहीं ना कहीं इसमें डेवलपमेंट का रोल है। वो क्यों है वो हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि डेवलप कंट्रीज में ये चीजें ज्यादा है। एलर्जिक प्रॉब्लम्स, एलर्जिक राइनाइटिस हो, डर्माटाइटिस हो या और जीआई एलर्जीज हो, तो ये डेवलप कंट्रीज में ज्यादा है और जो डेवलपिंग कंट्रीज है वहाँ के ऊपर ये कम है। फिर हमारे देश में ये अभी बढ़ रही है, ये डिजीज बहुत ही तेजी से, एलर्जिक राइनाइटिस के पेशेंट्स की संख्या बढ़ रही है। आपको डेली 1-2 पेशेंट, 3 पेशेंट इस चीज के जरूर दिखेंगे। अगर आप पूरे शरीर को भी देख रहे हैं, अगर आप हर चीज का ट्रीटमेंट भी कर रहे हैं, तभी भी ये ऐसी प्रॉब्लम है, कहीं ना कहीं से आपके पास जरूर आती है, हमारे पास जरूर आती है। तो इसके विकराल रूप के बारे में भी हम जानते हैं कि ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और पूरे शरीर पे इसका असर भी आता है। ऐसा नहीं है कि अगर एलर्जिक राइनाइटिस का पेशेंट है तो उसको सिर्फ नाक में एलर्जी हो, ऐसा नहीं है। फिर उसको क्या है कि फिर नाक में भी होगी, आंख में भी होगी, उसको थ्रोट में भी होगी, कई बार वो पेट की भी बताते हैं। और कुछ ऐसे भी पेशेंट्स हैं जो कि अस्थमा, दमा लेकर के आते हैं और कुछ ऐसे पेशेंट्स हैं जो कि पेट खराबी लेकर के आते हैं। तो एलर्जी एक ऐसी प्रॉब्लम है जो कि पूरे शरीर को अफेक्ट करती है। हम उसके एक छोटे से पार्ट एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर कहीं ना कहीं से जब एलर्जिक राइनाइटिस रहती है तो फिर अ, उसकी लाइफ हैम्पर होती है, प्रोडक्टिविटी कम होती है, नींद डिस्टर्ब होती है। ऑब्वियस सी बात है कि जब ये सब होगा तो इकोनॉमिक बर्डन भी आएगा। फिर कुछ दवाएं हैं जो हम उनको दे सकते हैं, किस बेसिस पे देते हैं वो सब हम लोग डिस्कस करेंगे। तो allergic rhinitis is one of the top 10 reasons for a visit to primary care physician. And even हमारे पास भी इन ईएनटी प्रैक्टिस ऑल्सो एलर्जिक राइनाइटिस के पेशेंट्स की संख्या बहुत अधिक रहती है, यदि हम तुलना करें अदर डिजीजेस से, क्योंकि ये एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। और जो पेशेंट्स होते हैं हमारे पास थोड़ा सा लेट में आते हैं। हमने बहुत कम देखा है कि पेशेंट्स को अभी प्रॉब्लम शुरू हुई और वो तुरंत आकर के दिखा दें, क्योंकि वो फर्स्ट अटैक जो उनका होता है, मान लीजिए एलर्जिक एपिसोड्स उनको शुरू हुए, तो पहले तो उनको यही नहीं पता रहता है कि ये प्रॉब्लम क्या है, आखिर हमारी क्यों ऐसे हो रहा है। क्योंकि बहुत सारे वायरल इन्फेक्शंस होते हैं, जैसे कॉमन कोल्ड हो गई, जो सीजनल फीवर जिसको बोलते हैं, सीजनल कोल्ड बोलते हैं, उसके अंदर भी लगभग लगभग ऐसे ही सिम्टम्स मिलते हैं कि पेशेंट को छींकें आ रही हैं, उसको नाक बह रही है, हल्का बुखार रह रहा है, किसी किसी को तेज बुखार रह रहा है। तो डिफरेंशिएट करना कि अ, ये किस चीज की वजह से है, एलर्जी की वजह से है या फिर इन्फेक्शन की वजह से या कॉमन कोल्ड है, तो ये पेशेंट्स को ऑन द फर्स्ट को समझ में नहीं आता है। तो फिर कहीं ना कहीं वो कंसल्ट करते हैं, आपके पास कंसल्ट करते हैं, हमारे पास करते हैं। कहीं ना कहीं उनको उसके बारे में अगर ठीक नहीं हो रहा होता है तो वो कंसल्ट करते हैं। कई बार वो घरेलू नुस्खे भी लेते हैं, उससे भी बहुत आराम होता है। जैसे लाइक अगर किसी को कॉमन कोल्ड है, सर्दी जुकाम हुआ है, तो काढ़ा ले लिया या फिर और कुछ घरेलू नुस्खे ले लिए उससे, क्योंकि ये एक ट्रांजिएंट प्रॉब्लम है। कॉमन कोल्ड क्या है, ये उसके कहीं ना कहीं बॉडी में एक वायरस एंटर किया जिसके कारण से हो रही है, तो उसका असर कुछ दिन तक ही रहता है। और उसका जो स्टैंडर्ड मैनेजमेंट है, जो प्रोटोकॉल है, वो भी कंजर्वेटिव मैनेजमेंट की, बहुत दवाई देने की जरूरत उसमें नहीं है। इनफैक्ट हमने कई बार देखा है जब हम ज्यादा दवाएं देते हैं कॉमन कोल्ड के अंदर, तो वो और कॉम्प्लिकेट करती हैं चीजों को। लाइक अगर एलर्जिक राइनाइटिस नहीं है, उसको पेशेंट को कॉमन कोल्ड है और वैसे में हम उसको एंटी एलर्जिक मेडिसिन देते हैं, तो कहीं ना कहीं एंटी एलर्जिक मेडिसिन का रोल रहता है सिक्रीशंस को ड्राई अप करने का। तो कई पेशेंट्स ऐसा बोलते हैं कि डॉक्टर साहब, हम तो ऐसे ऐसे प्रॉब्लम हुई थी, नाक बह रही थी, छींकें आ रही थी, फिर उसके बाद दवा लिया तो पूरा जम गया ऐसे सीने पे, भारीपन आ गया और फंसा फंसा जैसा लग रहा है, जमा जमा जैसा लग रहा है। तो ये चीज कहीं ना कहीं हमारे बहुत एक्सेसिव ट्रीटमेंट से भी कॉम्प्लिकेट होती है।
तो डिफरेंशिएट करना ज़रूरी है कि जो पेशेंट हमारे पास आया है, वो वाक़ई में एलर्जिक राइनाइटिस, नेज़ल एलर्जी का है या फिर कुछ और समस्या है। कैसे डिफरेंशिएट करते हैं, ये भी हम लोग डिस्कस करेंगे। So allergic rhinitis is the most common form of allergic disease and affecting 40% जनरल पॉपुलेशन वर्ल्ड वाइड। मतलब एक बहुत ही बड़ा नंबर है। 40% बहुत ही बड़ी संख्या है कि एक सिंगल डिजीज इतने सारे लोगों को अफेक्ट कर रही है। तो ऑलमोस्ट 600 मिलियन पीपल सफर, ये 40% पूरे वर्ल्ड के बारे में। इंडिया में भी लगभग 20-30% ऐसे लोग हैं जो कि एलर्जिक राइनाइटिस से सफर करते हैं और ये चीज बढ़ रही है। ये एक इंक्रीजिंग ट्रेंड है। हाई प्रेवलेंस ऑफ एलर्जिक राइनाइटिस इन सेकेंड डिकेड ऑफ लाइफ। बहुत शुरुआत में लाइक बहुत छोटे बच्चे हैं, उनको भी ये प्रॉब्लम नहीं होती है। और हमने देखा है कि बुजुर्गों में जो एल्डरली लोग हैं, उनके अंदर भी एलर्जिक प्रॉब्लम्स कम हो जाती हैं। तो जो सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव टाइम है लाइफ का, सेकेंड डिकेड है। 8 साल, 9 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल, 30 साल, इस तरीके का जो टाइम होता है, ये लाइफ का बहुत ही प्रोडक्टिव टाइम है। और ये डिजीज उसी टाइम पे सबसे ज्यादा अपने पीक पर रहती है। ऐसा नहीं है कि बच्चों को अफेक्ट नहीं करती, लेकिन उसकी तुलना में जो अडल्ट पॉपुलेशन है उसको ज्यादा इफेक्ट करती है। और बच्चों में भी जैसे थोड़े बड़े बच्चे हैं, उनको ज्यादा इफेक्ट करती है। तो कारण क्या क्या है कि भाई क्यों हमारे देश में इतनी एलर्जी बढ़ रही है, या और जहाँ पे बहुत ज्यादा है वहां पे क्यों बढ़ी? तो इंक्रीज्ड इंडस्ट्रियलाइजेशन, जितना ज्यादा उधर में इंडस्ट्रीज डेवलप कर रही हैं। और हमारे यहाँ भी हम देखते हैं जैसे बहुत से लोग जो इंडस्ट्रीज के आसपास में रहते हैं, तो वो लोग हमेशा इस प्रॉब्लम से सफर करते हैं, उनको एलर्जीज ज्यादा होती। फिर लाइफस्टाइल की बात करें, अगर प्रॉपर स्लीप नहीं मिल रही है, खान पान सही नहीं है, वर्क लाइफ बैलेंस अच्छा नहीं है, लेट नाइट काम कर रहे हैं, स्लीप पूरी नहीं हो रही है, तभी भी बॉडी के अंदर डिसरेगुलेशन होता है और ये चीजें बढ़ती हैं। मेरी आवाज अगर नहीं प्रॉपर आए, प्लीज मुझे बताइएगा। आई थिंक वी हैव। ठीक ठीक ठीक। तो हमारे पास डॉक्टर्स हैं कुछ, मुझे पीडियाट्रिशियन भी दिख रहे हैं। लखनऊ के भी डॉक्टर्स हैं इसमें। तो सीजनल वेरिएशंस, ये भी एक बड़ा इम्पोर्टेंट फैक्टर है। क्योंकि एलर्जी क्या है कि किसी ना किसी चीज से ही होगी। किसी किसी को बहुत सारी चीज से होती है, किसी को एक दो चीज से होती है। तो जैसे ही हम क्लिनिकल प्रैक्टिस में अपनी देखते हैं, क्योंकि डिफरेंट चीजों से हम टेस्ट भी करते हैं। हमारे पास टेस्ट रहते हैं जिससे पेशेंट को चेक करते हैं इंडिविजुअलाइज, कि भाई हाँ, इस पेशेंट को किस चीज से एलर्जी है। तो उसमें मेजरली जो चीजें निकल के आती हैं, तो किसी किसी को कुछ खान पान की चीजें हैं, खाने पीने की चीजें हैं। किसी को पोलेंस से एलर्जी, पोलेंस जैसे ट्रीज होते हैं, प्लांट्स होते हैं, ग्रासेस होती हैं, तो उनसे कुछ कण ऐसे निकलते हैं फ्लावर से, एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पे जाते हैं, फिर पोलिनेशन होता है, फिर वहां पे फ्रूट बनता है। तो इसके लिए पोलेंस की जरूरत होती है, मेल फ्लावर से निकलते हैं। तो ये पोलेंस क्या होते हैं? ये प्रोटीनेशियस होते हैं। और एलर्जी जो कॉज होती है वो प्रोटीन से होते हैं, डिफरेंट प्रोटीन्स होते हैं जो कि एलर्जी कॉज करते हैं। तो उसमें पोलन भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। फिर कुछ हमारे सराउंडिंग में फंगाई होती है, फंगस होती है, फफूंद होती है। जैसे नमी के एरियाज में देखेंगे तो कुछ ब्लैक कलर का जम जाता है, कभी ग्रीन कलर का जम जाता है। तो डैम्प एरियाज में वो फंगस होती है। कई बार जैसे बहुत समय से बंद पड़ा है कोई कमरा, और आप खोलें तो एक अजीब सी स्मेल आती है, और बहुत लोग को उसमें भी फिर छींक के आने लगती है, फिर वो वहां से हट जाते हैं। तो ये इंडिकेट करता है कि पोलेंस वहां के ऊपर, क्योंकि फंगस बिल्डअप होती है, पोलेंस भर जाते हैं। तो पोलन से एलर्जी भी इस तरीके से समझ में आती है। और एक बहुत ही कॉमन फिनोमेना है जिनको ऑल द ईयर राउंड एलर्जी रहती है। जैसे बहुत से पेशेंट होते हैं, उनको किसी किसी सीजन में, कि भाई जब सीजन चेंज हो रहा है, जाड़े से गर्मी आ रही, गर्मी से बरसात आ रही, उस समय में ही खाली प्रॉब्लम होती है, बाकी साल भर ठीक रहते हैं। तो ये हो गए सीजनल सिम्टम्स वाले पेशेंट।
कुछ ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको साल भर एक जैसी प्रॉब्लम बनी रहती, परमानेंट प्रॉब्लम, ऐसा नहीं है कि कभी ठीक हो रहे हैं, वो हमेशा प्रॉब्लम है। उनमें से बहुत से ऐसे पेशेंट जिनको सालों से प्रॉब्लम है, वो दवा खा रहे हैं। तो वो होती है पेरिनियल प्रॉब्लम, साल भर रहने वाली। तो हम उसमें ढूंढते हैं कि कौन सी ऐसी चीज है जिसके संपर्क में जो पेशेंट है हमारा वो साल भर रह रहा है। अब जैसे बेड है, पेशेंट का बेड है, तो बेड में माइट्स रहते हैं। माइट्स अगर आप समझे तो खटमल अगर समझते हो, तो खटमल से बहुत ही छोटा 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 उसी तरह का एक जीव होता है, डस्ट माइट्स बोलते हैं, लाइव होता है, चलता फिरता है, चार छह पैर होते हैं, मतलब जैसे नॉर्मली खटमल होता है उसी तरीके का, बहुत छोटा कर दें अगर 1 मिलीमीटर से भी 5 गुना छोटा, लगभग 0.2 mm के आसपास उसका साइज होता है। और ये लगभग सभी लोग के बेड में जो गद्दा होते हैं, चादर तो हम धोते रहते हैं, चादर से नहीं है, जो गद्दा रहता है, मैट्रेस रहती है, ये उसके अंदर रहते हैं। और इनकी संख्या लगभग करोड़ों में होती है। ये एक इम्पॉर्टेंट कॉज है एलर्जी कराने का। जैसे मान लीजिए अगर हमने 100 पेशेंट्स का टेस्ट किया एलर्जी के लिए, तो उसमें मान के चलिए कि 60-70% ऐसे लोग हैं जिनको डस्ट माइट्स या डस्ट, इन चीजों से एलर्जी निकलती। तो इसलिए ये सबसे इम्पोर्टेंट कॉज है एलर्जी कराने का। कई बार हम लोग अपने पेशेंट्स को जब एडवाइस करते हैं तो कहते हैं भी आप अपनी मैट्रेस को धूप दिखाइए, उसको झाड़िए, उसके अंदर वैक्यूम क्लीनर लगाइए। कुछ कवर्स भी आते हैं उसको कवर करने के लिए। तो ये हो गया सीजनल वेरिएशंस एंड अदर वेरिएशंस के बारे में। फिर कोविड का भी एक बड़ा रोल रहा। जैसे जब कोविड चली, और अभी जैसे हम जिस एरा में रह रहे हैं, ये पोस्ट कोविड एरा कहलाती है। कोविड के चले जाने के बाद उसके आफ्टर इफेक्ट्स अभी चल रहे हैं। एक तो जब कोविड थी तो लॉकडाउन हुए, सभी लोग घर में बंद हो गए, तो इंडोर एलर्जेंस का एक्सपोजर बहुत बढ़ गया। जैसे हमने बताया, बेडिंग के अंदर माइट्स रहते हैं, डस्ट माइट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉज है एलर्जी का। तो उनसे हमारा सामना ज्यादा हो रहा है। भाई मोस्ट ऑफ द टाइम चाहे बेड पे लेटे बैठे पड़े हुए हैं, खा पी रहे हैं या फिर कुछ जो भी है, तो बेड पे ज्यादा रह रहे हैं, या फिर नहीं बेड पे रह रहे तो रह तो घर के अंदर ही रहे। तो इंडोर एलर्जेंस में डस्ट का सबसे बड़ा रोल। फिर जैसे ये हेवी कर्टेन्स होते हैं, इनके अंदर भी डस्ट माइट्स रहते हैं। तो ये जो है तो ड्यूरिंग कोविड हो गया। कोविड के बाद क्या हुआ? कोविड के बाद स्कूल अचानक से खुले, बच्चों ने स्कूल जाना शुरू किया, तो उनका भी एक्सपोजर वहां पे बढ़ा। उसके अलावा हमारी इम्यूनिटी कहीं ना कहीं डिरेंज हुई है, उसका भी फर्क पड़ता है। तो जैसे बच्चे स्कूल जाना शुरू कर रहे हैं, एक दूसरे से घुल मिल रहे हैं, उससे भी कहीं ना कहीं एलर्जीज बढ़ती हैं। लेकिन इसके चलते ये नहीं है कि बच्चे स्कूल ना जाएं, घुले मिले नहीं, इसका मतलब ये कभी भी नहीं है। हाँ, लेकिन हमारी कंट्री कहीं ना कहीं एलर्जी के माइलस्टोन्स के अंदर तो बढ़ते जा रही है। पेशेंट्स ऑफ एलर्जिक राइनाइटिस आर इंक्रीजिंग इन आवर कंट्री। So allergic rhinitis is frequently caused by exposure to perennial and seasonal allergens in the indoor and outdoor environments. हमने exposure to perennial के बारे में भी डिस्कस किया, seasonal के बारे में भी जाना। फिर जैसे एक बहुत ही important cause पेट्स से भी रिलेटेड होता है। जैसे पेट्स तो अगर रह रहे किसी के यहाँ तो साल भर रह रहे, नहीं रह रहे तो नहीं रह रहे। तो इसलिए हम लोग पेट्स के लिए भी स्क्रीन करते हैं कि ऐसा तो नहीं है कि पेशेंट को पेट्स से एलर्जी है। फिर रिसर्च इनिशिएटिव फॉर सेल्फ केयर इक्विटी सर्वे वाज कंडक्टेड, जिसमें बहुत सारी स्टडीज को लिया गया, डेटा एक्सट्रैक्ट किया गया। तो उसमें बहुत सारे फैक्टर्स निकाले गए। जैसे हमने ऑलरेडी इसके बारे में डिस्कस किया कि जो इंडोर एयर का एनवायरनमेंट है, वो कैसी उसकी कंडीशन है, उसके ऊपर भी एलर्जी के बढ़ना घटना डिपेंड करता है। स्मोक कोई कर रहा है कि नहीं कर रहा, एक्टिव स्मोकिंग, पैसिव स्मोकिंग, फैमिली हिस्ट्री है कि नहीं, कहीं ना कहीं जेनेटिक इन्वॉल्वमेंट भी रहता है। फिर सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स भी देखते हैं हम लोग, रेसेस है, एथनिसिटी है, ये सब भी कहीं ना कहीं रोल प्ले करते हैं। किसी किसी पॉपुलेशन में हम देखेंगे कि एलर्जिक राइनाइटिस ज्यादा रहती है, किसी किसी फैमिली में ज्यादा रहती है। हमारे पास पेशेंट जैसे आए कि भाई पहले एक पेशेंट आया था, फिर वो अपने बच्चों को लेके आ रहे कि भाई इन्हें भी यही सेम प्रॉब्लम है। ऐसे बहुत से हमने पेशेंट्स भी देखे हैं जो भाई एक प्रिस्क्रिप्शन पे बहुत लोग दवाई ले लेते हैं, सेम दवाई लेके खा लेते हैं। मतलब कई बार इसका फेमिलियल इन्वॉल्वमेंट भी रहता है। तो इंडिया में जो मोस्टली हम लोगों ने देखा है कि ज्यादातर ऑल द ईयर राउंड प्रॉब्लम रहती है। इसीलिए जैसे हमने बताया कि 60-70% लोगों को डस्ट माइट और डस्ट एलर्जी निकलती है। तो ये एक पेरिनियल एलर्जन।
फिर एयर पोल्यूशन का भी रोल है, स्मोक गैस के बारे में हमने डिस्कस किया, पोस्ट कोविड एरा के बारे में हमने डिस्कस किया। तो अगर प्रॉब्लम्स के बारे में बात करें तो स्लीप लॉस, फिर उसके बाद में जब नींद पूरी नहीं हो पाई, अगले दिन की थकान है, कंसंट्रेशन नहीं कर पा रहे। अगर किसी को भी एलर्जी रही हो तो आप समझ सकते हैं कि आप बैठे हैं पढ़ने के लिए और बुक के ऊपर नाक से पानी टपक गया। तो दिस इज रियली वेरी मच डिस्टर्बिंग। और ये तो आप अकेले में पढ़ रहे हैं, अगर इन केस जैसे क्लास में है, स्कूल में है और छींक के आना शुरू हो गई है, नाक बह रही है, तो आप बैठ नहीं सकते सबके बीच में। और अभी कोविड के बाद से तो और एक फोबिया टाइप का हो गया, तो लोग एकदम बर्दाश्त नहीं करते हैं अगर ऐसे स्नीजिंग शुरू हो जाए, नाक से पानी गिरने लगे, या बहुत कोई नोज पुल अप कर रहा है, बार बार रगड़ रहा है, तो वो भी एक सोशली एक्सेप्टेबल नहीं है। फिर उसके बाद में इमोशनल डिसऑर्डर्स हो गए, फैमिली या सोशल बिहेवियरल प्रॉब्लम्स हो गई, माउथ ब्रीदिंग प्रॉब्लम। ये माउथ ब्रीदिंग आमतौर पे बच्चों में ज्यादा होती है, क्योंकि बच्चों की जैसे एयरवे है, जो एयर पैसेज है, थोड़ा नैरो रहता है, छोटा रहता है। तो छोटा एयरवे है ऑलरेडी, और थोड़ा सा भी इन्फ्लामेशन होगा, थोड़ा सा भी इडीमा होगा एयरवे में, तो और रास्ता नैरो हो जाएगा, नाक बंद हो जाएगी, फिर बच्चे को मुंह से सांस लेना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि ये एडल्ट्स में नहीं होता, एडल्ट्स में भी माउथ ब्रीदिंग होती है, बट कंपैरेटिवली बच्चों को ये ज्यादा अफेक्ट करती है। माउथ ब्रीदिंग बच्चों में ज्यादा कॉमनली देखी गई है। फिर लॉस ऑफ प्रोडक्टिविटी, जाहिर सी बात है, फिर अपना कहीं ना कहीं वर्क हैम्पर होता है। फिर क्रॉस सेक्शनल स्टडीज भी की गई इंडियन पॉपुलेशन के ऊपर में, और उसमें नॉक्टर्नल राइनो कंजंक्टिवाइटिस, मतलब रात में होने वाली आंख में नाक में खुजली काफी पाई गई। फिर उसके बाद में ज्यादातर मरीज परेशान थे कि उनको बार बार मेडिसिन लेनी पड़ रही, तभी उनके सिम्टम कंट्रोल हो रहे हैं, बार बार नाक में खुजली हो रही है। बहुत से ऐसे पेशेंट जो बोलते हैं मुंह के अंदर ऊपर की तरफ तालू बताते हैं कि मुझे वहां खुजली हो रही है। यहाँ तक कि बहुत से पेशेंट एक स्ट्रेन सी आवाज भी निकाल लेते थे ऐसे करके, मतलब उनको खुजली करने का मन है, जहाँ पे भी एलर्जी के सिम्टम्स है। नोज में नोज खुजली कर लेते हैं, कान में भी खुजली होती है। और मुंह में जो खुजली होती है तो वो उंगली डाल के नहीं खुजलाते, वहां पे वो अपनी टंग को और पैलेट को यूज करके वहां पे एक स्ट्रेन सी साउंड निकालते हैं। और बहुत लोग को निकाल के भी दिखाते हैं, कभी ओपीडी में बैठे हुए हैं तो वो बताते हैं कि हमें ऐसी करने का बहुत मन करता है, ये करते हैं तो हमें आराम मिलता है। तो ये एक तरीके की खुजली होती है जो कि पैलेट में, थ्रोट में होती है। फिर जो पेशेंट्स है वो ऐसे तो ठीक चल रहे हैं, उनको एलर्जिक राइनाइटिस है, सब चीज है, लेकिन कोई प्रॉब्लम हो नहीं रही। अचानक से वो कहते हैं मुझे परफ्यूम की स्मेल आई और छींकें शुरू हो गई, या किसी ने छौंका लगाया, छींकें शुरू हो गई। तो ये एक स्पेसिफिक, इनको हम एलर्जीज नहीं कहते हैं। जैसे अगर किसी ने परफ्यूम लगाया और छींकें आनी शुरू हो गई, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि उसको परफ्यूम से एलर्जी है। क्योंकि एलर्जी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि ये प्रोटीन से होती है, और परफ्यूम प्रोटीन नहीं है, वो तो एक अल्कोहल है, या फिर अगर दूसरे भी नॉन अल्कोहलिक भी हैं तो उसके अंदर प्रोटीन का कोई कंपोनेंट नहीं होता है। इसलिए उन चीजों से एलर्जी नहीं होती, इसको बोलते हैं ट्रिगर्स। तो ये ट्रिगर्स होते हैं, ये एलर्जी को एक्टिवेट कर देते हैं। जैसे ऑलरेडी एक एलर्जिक लेवल बेस लाइन पे है, लेकिन सिम्टम शो नहीं हो रहे हैं, तो ये ट्रिगर जैसे ही होता है तो फिर वो सिम्टम्स बाहर आ जाते हैं। तो कहीं ना कहीं लोगों को लगता है, मरीजों को लगता है कि भाई मेरे परफ्यूम से एलर्जी है। अक्सर आप भी सुनते होंगे, मरीज कहते हैं मेरे परफ्यूम से एलर्जी है, या छौंका लगता है तो मेरे छौंके से एलर्जी, बट दिस डज नॉट हैपन्स। तो वो एक ट्रिगर होता है। तो ट्रिगर और एलर्जी दोनों डिफरेंट चीजें हैं। कई बार लोगों को लोगों से एलर्जी होती, तो ये ऐसा ना, ये मेडिकल टर्म्स में सही नहीं है। एलर्जी प्रोटीन से होती है जो हमारे कांटेक्ट में कहीं ना कहीं से आते हैं। लोगों से याद है, एक तरीके से कह सकते हैं लोगों से भी एलर्जी हो सकती है। टैंडर होता है, जैसे हमारी ना स्किन शेड करती है, डस्ट टाइप का निकलता है स्किन से, अगर कई बार देखते होंगे तो कुछ केचुली टाइप की भी बहुत छोटी सी निकलती है, कई बार बहुत बुरादा टाइप की डस्ट टाइप की गिरती है, उसको डैंडर बोलते हैं, ह्यूमन डैंडर। और ह्यूमन डैंडर भी एक नोन एंटिटी है एलर्जी करने के लिए। तो अगर आपको किसी ह्यूमन डैंडर से एलर्जी है तो आप कह सकते हैं हाँ मुझे इस शख्स से एलर्जी है। ऐसे ही डॉग डैंडर होता है, कैट डैंडर होता है, हम लोग उसके लिए भी चेक करते हैं, लाइक कैट डैंडर और डॉग डैंडर, ह्यूमन डैंडर, तीनों के लिए अलग अलग टेस्ट करते हैं।
और अगर किसी को इन चीज़ों से एलर्जी निकलती है तो या तो आप उन कॉन्टैक्ट्स को अवॉइड करें, पेट है तो उसको हटा दें, या फिर उसके लिए कुछ थेरेपीज़ होती हैं। फिर सिम्पटम्स ऑन वेकिंग इन द मॉर्निंग, ये भी बड़ा एक इम्पोर्टेंट चीज़ है जो पेशेंट्स अक्सर बोलते हैं आके कि डॉक्टर साहब हम सुबह उठते हैं, उठते ही मेरे 10, 12, 15 छींकें आ जाती हैं। और वो झूठ नहीं बोलते, वो सही में होता है। जो पेशेंट्स एलर्जिक राइनाइटिस के पेशेंट्स हैं और वो ट्रीटमेंट में नहीं है, दे आर नॉट टेकिंग एनी मेडिसिन और ट्रीटमेंट, तो दिस थिंग इज वेरी कॉमन। ये उनके साथ हर सुबह की घटना है। वो सुबह उठते हैं, खूब छींकें आती हैं, खूब सारी आती, फिर उसके बाद में खूब नाक में खुजली होती है, आंख में खुजली होती है, थोड़ा देर में ये सबसाइड भी कर जाती है। ये भी एक बहुत कॉमन सिम्टम है। फिर इससे कहीं ना कहीं वर्क या स्कूलिंग अफेक्ट होती है। स्लीप भी डिस्टर्ब, भाई सोने जा रहे हैं और नाक बंद है, अगर किसी की कभी रही हो तो समझ सकता है। बहुत ही मुश्किल है बंद नाक के साथ में सोना, जब तक कि आपको उसकी आदत ना हो। उसको हम ट्राई भी करके देख सकते हैं, एक दिन नाक में कुछ बंद करके। नहीं सो सकता, अगर आपको नाक से सांस लेके सोने की आदत है तो नाक बंद करके सोना बहुत ही मुश्किल है। इस चलते कई बार मरीज क्या होते हैं, वो ज़ाइलोमेटाज़ोलिन, ऑक्सीमेटाज़ोलिन इस तरीके की दवाएं नाक में डालना शुरू कर देते हैं। इस तरह के भी पेशेंट्स आपके कांटेक्ट में आए होंगे। वो कोई 6 महीने से डाल रहा है दवाई, कोई साल भर से डाल रहा है, और वो कहता है भाई मैं डालता हूँ, मुझे नाक खुल जाती है, भले मुझे छींके आती रहे, नाक में जलन होती रहे, खुजली होती है, लेकिन नाक खुल जाती है। और ये बड़ा रिलीफ हो जाता है पेशेंट के लिए, उसकी नाक खुल गई, वो सो जाता है। हालांकि ज़ाइलोमेटाज़ोलिन, ऑक्सीमेटाज़ोलिन जो भी नेजल डीकंजेस्टेंट्स होते हैं टॉपिकल वाले, ये एडवोकेटेड नहीं है बियॉन्ड 5 डेज, क्योंकि ये अपने आप में एक बीमारी कराते हैं, राइनाइटिस मेडिकामेंटोसा, जिसके चलते नाक खुली तो लेकिन फिर बंद तुरंत हो जाएगी और पहले से ज्यादा बंद होगी। फिर क्या है, मरीज कहेगा पहले मैं 2 ड्रॉप डालता था, मुझे दिन भर आराम रहता था, अब करते करते मैं रात में बेड के नीचे, तकिया के नीचे रख के सोता हूँ कि रात में एक बार उठ के मुझे 2 बार उठ के डालना ही पड़ता है। तो ये एक बीमारी होती है, इससे आदत पड़ जाती है उसकी, उसके बिना काम नहीं चलता। तो ये पेशेंट्स को कभी भी नहीं बोलना चाहिए कि आप वाटरमेलन डालते रहिए, या फिर ऑक्सीमेटाज़ोलिन, ज़ाइलोमेटाज़ोलिन इस तरह की जो भी नेजल डिकंजेस्टेंट्स हैं वो डालने से हमें मना करना चाहिए। एलर्जिक राइनाइटिस एक तरीके से देखें तो उसके साथ में काफी सारी कॉस्ट भी इन्वॉल्व है, क्योंकि एलर्जिक राइनाइटिस ये लिमिटेड नहीं है सिर्फ छींकों तक, लिमिटेड नहीं है सिर्फ नोज ब्लॉकेज तक। इसके इम्पैक्ट विद पैसेज ऑफ टाइम बढ़ते जाते हैं। अगर इसको प्रॉपरली ट्रीट नहीं किया जाए, अगर कंट्रोल नहीं किया जाए, तो फिर एलर्जिक राइनाइटिस अलग तरह का रूप लेती है। जैसे कई बार पॉलिप्स बन जाते हैं, वो अपने आप में एक बड़ी समस्या है, क्योंकि पॉलिप्स एक बार बन जाते हैं तो फिर आप चाहे जो डालें नाक खुलने वाली नहीं है। और बंद नाक मतलब फिर स्लीप डिस्टरबेंस, डेली एक्टिविटी में डिस्टरबेंस है। और कई ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको स्नोरिंग और स्लीप एपनिया तक शुरू हो जाता है। लोग खराटे ले रहे हैं, फिर उसके बाद उनकी रात में नींद डिस्टर्ब हो रही है, कई बार इतनी इतनी देर के लिए सांस रुक जाती है कि उनकी ऑक्सीजन भी गिरने लगती है। इसके लिए हम लोग कई बार स्टडीज कराते हैं, स्लीप स्टडी बोलते हैं। तो वो मशीन रात में लगा के पेशेंट को छोड़ देते हैं, सुबह जाके कलेक्ट कर लेते हैं और फिर उसकी रिकॉर्डिंग एनालाइज की जाती है। तो उसमें पता चलता है कि उस पेशेंट की रात में कितनी बार सांस रुकी, सांस जब रुकी तो ऑक्सीजन गिरी कि नहीं गिरी, उसका हार्ट पे असर पड़ा कि नहीं पड़ा, कोई टैकीकार्डिया, कोई ब्रेडिकार्डिया हुआ कि नहीं हुआ। तो उसमें कई पेशेंट्स को हम देखते हैं कि बहुत सीवियर प्रॉब्लम निकलती है। और एक अक्सर घटना हम सुनते हैं कि जैसे हार्ट अटैक्स वगैरह हैं, सुबह 4 बजे 5 बजे अक्सर न्यूज आती है कि भाई उनको हार्ट अटैक पड़ गया। तो उससे कहीं ना कहीं से तो कोई लिंक होगा कि भाई क्यों सुबह ही में एकदम प्रातः काल के अंदर पेशेंट्स को हार्ट अटैक पड़ रहा है। जरूरी नहीं कि हर हार्ट अटैक के पेशेंट को स्लीप एपनिया हो या कराटे की प्रॉब्लम हो, लेकिन एक ये ज्यादा टेंडेंसी देखी गई है, क्योंकि रात भर का वो सांस रुकना, बार बार बर्डन, बार बार ऑक्सीजन गिर रही है, कार्डियक लोड बढ़ रहा है, उसको ऑक्सीजन ठीक से नहीं मिल पा रही, तो ये एक रिपीटेड इंसल्ट चलती है, जिसके चलते स्ट्रेस हार्मोन्स रिलीज होते हैं, मतलब एड्रेनलिन, इस तरीके के हार्मोन बॉडी में खुद प्रोड्यूस होते हैं और वो फिर हार्ट को डबल लोड करते हैं। तो कई बार इससे प्रॉब्लम्स होती हैं। तो एलर्जिक राइनाइटिस मतलब शुरू हुई है नाक की
छींकों से और एंड होती है कहीं ना कहीं फिर बहुत सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस के साथ में। इसलिए इसका मैनेजमेंट, प्रॉपर मैनेजमेंट बहुत जरूरी है। और इनिशियल स्टेज में कार्डियक तो एक हो गया, उसके अलावा अस्थमा, ये तो बहुत ही कॉमन है। काफी पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनके एलर्जिक राइनाइटिस प्रॉपरली कंट्रोल नहीं होने के कारण उन्हें अस्थमा बन जाता है। तो अस्थमा, जैसे हमारे पल्मोनरी कलीग्स हैं या आप लोग भी कई बार अस्थमा के पेशेंट्स देखते हैं, तो उनमें जरूर देखना चाहिए कि एलर्जिक राइनाइटिस, नेजल पॉलिप्स, इस तरह की कोई प्रॉब्लम है कि नहीं है, क्योंकि दोनों का साथ में मैनेजमेंट जरूरी है, क्योंकि एक प्रॉब्लम दूसरी प्रॉब्लम को बढ़ाती है। तो दवा जब हम देना शुरू करते हैं तो कहीं ना कहीं रहता है कि भाई अब मरीज को कब तक दवा दें, कितने दिन तक दें, कौन सी दवाई दें। तो हमारे पेशेंट्स, जैसे हमने डिस्कस किया, तो सेकेंड डिकेड ऑफ लाइफ, मतलब प्रोडक्टिव पॉपुलेशन रहती है जिसके पास काफी काम रहता है, जैसे पढ़ाई भी एक तरह का काम है। तो या तो उसको पढ़ना लिखना रहता है या तो उसको अपनी रोजी रोटी करनी रहती है। तो दोनों ही क्लास के मरीज अगर हम देखेंगे कि अगर उन्हें कोई हम इस तरह की दवाई दे रहे हैं जो कहीं उनको थोड़ा सिडेट कर रही है, उनकी हैम्पर कर रही है डेली एक्टिविटीज को, तो उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। तो जब भी हम दवाई दें, अपने मरीजों की पॉपुलेशन डिसाइड करके दें। अब जरूरी नहीं कि हर मरीज को आप नॉन सेडेटिव दें। मान लीजिए कोई ऐसा मरीज है जिसको नींद आती ही नहीं है, नींद की प्रॉब्लम है, तो आप उसको थोड़ा सेडेटिव टाइप का भी दे सकते हैं। तो मॉलिक्यूल डिसाइड करना चाहिए, लेकिन हमारी ज्यादातर पॉपुलेशन ऐसी है जो कि प्रोडक्टिव कैटेगरी में आती है, जिसको नींद ज्यादा नहीं चाहिए, तो उसको एक नॉन सेडेटिव मॉलिक्यूल सेलेक्ट करना चाहिए। तो उसमें लोराटाडीन एक हमारे पास बहुत ही अच्छा मॉलिक्यूल है, सेकेंड जनरेशन एंटीहिस्टामिन्स ग्रुप से आता है। सेकेंड जनरेशन में सेट्रीजिन भी आती है, लीवोसेट्रीजिन भी आती है, फेक्सोफेनाडिन भी आती है, बेलास्टीन भी आती है, सारी सेकेंड जनरेशन के एंटीहिस्टामिन्स हैं। तो सेकेंड जनरेशन में भी वेरिएबिलिटी है। जैसे हमने देखा होगा, सेट्रीजिन देने से बहुत नींद आती है। बहुत से लोग तो सेट्रीजिन सिर्फ इसलिए ले लेते हैं कि नींद आ जाए। ऐसे भी पेशेंट्स जिनको एलर्जी की कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वो सोचते हैं नींद की दवा ना लेके हम सेट्रीजिन खा के सो जाते हैं, वो सेफ है। तो इसलिए सेडेटिव मॉलिक्यूल्स वर्सेस नॉन सेडेटिव मॉलिक्यूल्स में हमें डिसाइड करना चाहिए हमारे पेशेंट के लिए क्या बेस्ट है। बेटर रहता है कि हम नॉन सेडेटिव दें। उसके अलावा क्या है कि खाली सेडेशन का फर्क नहीं, हमें कार्डियक इन्वॉल्वमेंट भी देखना चाहिए, क्योंकि क्या है कि ये जो एंटी हिस्टामीन्स है ये क्यूटी प्रोलॉन्गेशन करते हैं। और अगर क्यूटी प्रोलॉन्गेशन बहुत अधिक होता है तो उसके अंदर फिर अरिथमियाज डेवलप करती हैं। तो हमें ऐसा मॉलिक्यूल डिसाइड करना चाहिए जिसकी कि कार्डियक इंटरफेरेंस कम हो या ना हो। तो लोराटाडीन एक मॉलिक्यूल है जो कि अपना एक्टिविटी बहुत जल्द शुरू कर देता है, विद इन हाफ एन आवर। और उसका पीक इफेक्ट भी जल्दी आ जाता है और वो लॉन्ग टाइम तक एक्ट करता है, मतलब एक बार दिन भर में दे देने से भी काम चल जाता है। और इसकी जो स्ट्रेंथ होती है एंटी एलर्जिक एक्टिविटी की, जैसे कई बार टेस्ट किया जाता है, एक तो हो गया एलर्जी टेस्ट, एक हो गया एलर्जन चैलेंज टेस्ट। इसमें हम एलर्जन इनहेल दे करके देखते हैं। तो उस टेस्ट में भी लोराटाडीन ने काफी हाई अमाउंट ऑफ एलर्जेंस को नलीफाई किया है और उसको पेशेंट को सिम्टम्स नहीं आने पाए। इसका मतलब ये पोटेंट भी है, नॉन सेडेटिव भी है और कार्डियक टॉक्सिसिटी भी नहीं है। हमारी पेशेंट पॉपुलेशन को हम लोग प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म तक भी दे सकते हैं। सेडेशन नहीं है और इसकी स्टडीज भी हैं। इनफैक्ट रिकमेंड किया जाता है, एस्ट्रोनॉट्स, पायलट्स भी इसको ले सकते हैं। ये तो एक एग्जाम्पल दिया जाता है कि भाई पायलट्स भी ले सकते हैं, तो कोई भी ले सकता है, लेकिन हमारी जो मोस्टली पॉपुलेशन रहती है, कितने ही पायलट्स हमारे पास आते हैं ऐसा तो नहीं है। तो मोस्टली जो हमारी पॉपुलेशन है स्कूल गोइंग किड्स है, वर्किंग पॉपुलेशन है, तो उसको देने में हमें कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि ये नॉन सेडेटिव है। और ये चाहे पेशेंट तो दिन में भी ले सकते हैं, डे टाइम में भी, जैसे रात में याद नहीं रहा या दिन में प्रॉब्लम हो रही तो क्या करेंगे, तो दिन में भी ले सकते हैं, नाश्ते के साथ ले सकते हैं। कुछ ऐसे मॉलिक्यूल्स भी हैं हमारे पास में जो कि इंटरफेयर करते हैं, जिसका एब्जॉर्प्शन कम हो जाता है अगर फूड के साथ में लेते हैं, जूसेस के साथ में लेते हैं, एंटासिड्स के साथ में लेते हैं। तो उसमें ये इकलौता मॉलिक्यूल है जो कि फूड के साथ में इंटरेक्शन नहीं है, क्योंकि नॉन सेडेटिव कैटेगरी में हमारे पास में फेक्सोफेनाडीन भी है, बेलास्टीन भी है और ये लोराटाडीन भी है। लेकिन फेक्सोफेनाडीन का कुछ हद तक
बिलास्तीन का बहुत हद तक इंटरफेरेंस है फूड के साथ में, हम कभी भी रिकमेंड नहीं कर सकते कि उसको फूड के साथ में दिया जाए, उसका इफेक्ट नहीं आएगा। तो लोराटाडीन को हम फूड के साथ में भी दे सकते हैं। और सेफ्टी के टर्म्स में जैसे हमने डिस्कस किया कि सेट्रिजीन से अगर कंपेयर करें तो लोराटाडीन इज मच सेफर, इफेक्टिव भी है, सेफर भी है। एक्रिवास्टिन तो हमारे यहाँ नहीं मिलता है, कोई सेडेशन नहीं है, तो ड्राइव भी कर सकते। हमारी एक बड़ी पॉपुलेशन है जो ड्राइव करती है, अपने काम पे ड्राइव करके जाती है, बाइसिकल ड्राइव करके जाती है। बहुत से ऐसे वर्कर्स हैं जो कि ड्राइविंग ही उनका काम है, मान लीजिए कि फूड डिलीवरी बॉयज वगैरह हैं या फिर कुरियर डिलीवरी वाले हैं, उनको दिन भर घूमते ही रहना है, ड्राइव ही करते रहना है। पर ऐसे बंदे को अगर हमने सिडेटिव मॉलिक्यूल दिया तो उसका वर्क खत्म हो जाता है, क्योंकि वो प्रॉपरली अपना काम नहीं कर पाएगा। तो ऐसे लोगों को हमेशा नॉन सिडेटिव मॉलिक्यूल ही देना चाहिए। फूड के साथ में इंटरेक्शन नहीं है, हमने डिस्कस किया। बच्चों की अगर बात करें, हमने डिस्कस किया था बच्चों में उतनी एलर्जिक प्रॉब्लम्स नहीं होती है, छोटे बच्चों में। थोड़े से बड़े बच्चे होते हैं लाइक 7-8 ईयर्स, तो उनको भी ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है। बहुत छोटे बच्चे हैं उनको होती है, लेकिन इतनी कॉमन नहीं है। तो उनको तो एकदम भी सेडेटिव नहीं देना चाहिए, क्योंकि उनको स्कूल जाना है। बहुत छोटे बच्चे हैं जैसे, उनको अगर एलर्जिक प्रॉब्लम है, आप फर्स्ट जनरेशन भी दे सकते हैं। और मोस्टली उनको दिया भी जाता है, हमारे कई पीडियाट्रिक फ्रेंड्स हैं जो कि प्रेफर करते हैं फर्स्ट जनरेशन एंटी हिस्टामिन्स देने के लिए बहुत ही छोटे बच्चों में। तो अगर बात करें हम लोग एलर्जन अवॉइडेंस की, तो हमने डिस्कस किया पोलेंस के बारे में कि पोलन जो कि ट्रीज से निकलते हैं, फ्लावर्स से निकलते हैं और स्प्रेड करते हैं, पोलिनेट करते हैं, कई कई किलोमीटर तक जाते हैं। तो अलग अलग पोलेंस का अलग अलग इफेक्ट रहता है। जैसे हम लोग जब कई बार टेस्ट करते हैं तो गुलमोहर, गुलमोहर की बड़ी कॉमन एलर्जी है, बेल्टोफोरम बोलते हैं उसका बोटेनिकल नेम है। फिर उसके अलावा विलायती शिरीष है, कोकोनट है, मैंगो है। जैसे हमारी ना मैंगो बेल्ट इधर काफी आम के बाग वगैरह रहते हैं, तो अगर किसी को मैंगो के पोलन से अलग, मैंगो खाने की हम बात नहीं कर रहे, मैंगो के खाना अलग है और मैंगो के पोलन के कांटेक्ट में आना अलग चीज है। मतलब हम शहर भी रह रहे हैं तो मैंगो तो खा रहे हैं, खाने की एलर्जी अलग है। जरूरी नहीं कि दोनों से हो, किसी को खाने से भी हो सकती है, दोनों से भी हो सकती है, या सिर्फ खाने से या सिर्फ पोलन से। पोलन से क्या है कि बाग वाले एरिया में ज्यादा एलर्जी होती है। तो जैसे रूरल एरिया में कोई रह रहा है या आउटस्कर्ट्स पे रह रहा है और आसपास में आम के बाग हैं, तो हम लोग उससे पूछ सकते हैं कि ऐसा होता है क्या कि आपको भाई फ्लावरिंग, जब भी पोलेंस होंगे तो फ्लावरिंग सीजन में होगा। आम का पेड़ है वो साल भर फूल नहीं देता, वो इनिशियल मंथ ऑफ द ईयर जैसे फरवरी मार्च, मार्च के आसपास माने, तो अगर उस टाइम पे प्रॉब्लम बढ़ रही है और उसके घर के आसपास में या जहाँ वो काम करता है उसके आसपास में आम के बाग ज्यादा है, तो हम लोग उसके लिए स्पेसिफिकली भी टेस्ट कर सकते हैं। हाउस डस्ट माइट एलर्जी के बारे में हमने डिस्कस किया, ये सबसे कॉमन है और उसकी सफाई और उसका प्रोटेक्शन बहुत जरूरी है। जैसे कि वैक्यूम क्लीनिंग करना, धूप दिखाना। धूप से बड़े सेंसिटिव होते हैं जो डस्ट माइट्स, हमने डिस्कस किया है, जो कि मिलीमीटर के 5वें हिस्से जितने बराबर होते हैं और ये लाइव होते हैं, जिंदा होते हैं, चलते होते हैं। और इसकी हम लोगों ने वीडियोस वगैरह भी बनाई है हमारे पास, हमारी ट्रेनिंग के दौरान माइक्रोस्कोप से देखा जाता है इसमें। और ये चलते हैं ऐसे, भागते रहते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं और दुगने चौगने हो जाते हैं थोड़े ही समय में। बट ये सेंसिटिव होते हैं हीट से, सनलाइट से, इसलिए धूप दिखाना एक सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट फैक्टर है। अगर हमारा मरीज नहीं कुछ भी नहीं कर सकता है तो एटलीस्ट इतना तो कर ही सकता है कि गद्दों को धूप दिखा दे, डंडे से मार के उड़ा दे, नहीं वैक्यूम क्लीनर है डंडे से साफ करवा दे किसी से, और फिर उसको बिछाएं, तो उससे भी काफी फर्क पड़ता है। मैं ये नहीं कह रहा एलर्जी खत्म हो जाएगी, बट अगर उसको 30% 40% भी रिलीफ दे पाते हैं तो एक बड़ा योगदान रहेगा। एनिमल एलर्जन जो अगर किसी के यहाँ पेट है तो स्पेसिफिकली चेक करना चाहिए, उसको एलर्जी तो नहीं है। तो एलर्जिक राइनाइटिस एक दो दिन की चीज नहीं है। जैसे हमने डिस्कस किया कॉमन कोल्ड है, किसी को फ्लू है, तो वो हफ्ता भर में रहेगा फिर चला जाएगा, फिर जैसे पेशेंट फैल रहता है वैसे हो जाएगा, उसको फिर कोई रेसिडुअल नहीं रहता है नॉर्मली। अब कोई कॉम्प्लिकेशन हो जाए तो अलग बात है, बट एलर्जिक राइनाइटिस ऐसी है कि वो उसके साथ रहने वाली है पेशेंट के साथ, और वो हो सकता है बढ़ती भी चली जाए, थोड़ा बहुत कम हो सकती है, लेकिन ये परसिस्ट करती है। तो नेजल, इंट्रानेजल कॉर्टिकोस्टेरॉइड एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है इसके ट्रीटमेंट में। हमने सिर्फ यहाँ पे ड्रग्स डिस्कस किए हैं, ओरल वाले,
तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो नेजल हम लोग देते हैं वो भी एक इम्पॉर्टेंट मैनेजमेंट ऑप्शन है, लेकिन बहुत लॉन्ग टर्म यूज करने से कई बार नेजल ब्लीडिंग वगैरह देखी गई है, थिनिंग देखी गई, क्योंकि उसमें स्टेरॉइड है। स्टेरॉइड थिनिंग कराएगा, वेस्कुलर प्रोमिनेंस कराएगा, तो कई बार एपिस्टैक्सिस लेकर के पेशेंट्स आते हैं, लेकिन वो ऐसे परमानेंट नहीं होती, वो मैनेजेबल होती है। तो जहां तक हो सके हमें लॉन्ग टर्म, बहुत लॉन्ग टर्म में उसको नहीं देना चाहिए। अगर कभी देना भी पड़े तो ब्रेक्स लेना चाहिए बीच में। और हमारे पास सेफर और इकोनॉमिकल अल्टरनेटिव्स हैं, उनको भी कंसिडर करना चाहिए, नॉन सेडेटिव एंटी हिस्टामिनिक मॉलिक्यूल। तो लोराटिडिन उसको दिन में कभी भी ले सकते हैं, जैसे हमने डिस्कस किया, अगर खाना भी खाए हुए हैं कोई दिक्कत नहीं, आराम से ले सकते हैं। सुबह भी ले सकते हैं, लेके काम पे जा सकते हैं, क्योंकि नॉन सेडेटिव है। एक ये टेबल हम देख सकते हैं, जैसे कॉमन कोल्ड वर्सेस एलर्जिक राइनाइटिस है। तो अगर इसमें बात करें रनी नोज की, तो दोनों में मिलेगी। हमारे पास पेशेंट आया रनी नोज लेके, छींकते हुए, नोज ब्लॉकेज लेकर के, नाक में खुजली लेकर के। तो इतना अगर लेकर के आए तब हम कंफ्यूज हैं कि भाई इसको क्या है। तो इसमें ये चीजें कॉमन है, जैसे नाक दोनों में बहेगी, एलर्जिक राइनाइटिस में भी, कॉमन कोल्ड में भी छींके भी आएंगी दोनों में, नाक जाम भी हो जाएगी। लेकिन फीवर की अगर बात करें तो एलर्जिक राइनाइटिस में फीवर नहीं रहता है, जबकि कॉमन कोल्ड में फीवर रहता ही है। और कई बार जैसे थोड़ा लेटर स्टेज में आ रहा है तो हल्का फुल्का रहेगा, लेकिन फीवर रहेगा। उसके अलावा इचिंग, वो जो है तो एलर्जिक राइनाइटिस का एक प्रोमिनेंट फीचर है। कॉमन कोल्ड में इचिंग नहीं होगी, ब्लॉक दोनों में हो जाएगी, बहेगी भी दोनों में, छींके भी दोनों में आएगी। इचिंग कॉमन कोल्ड में नहीं देखी जाती है। फिर उसके अलावा खांसी भी दोनों में ही रहती है लगभग, लेकिन सांस लेने में दिक्कत, वीजिंग, ये एलर्जिक राइनाइटिस जब एडवांस कर जाती है, अस्थमा का रूप ले लेती है, तब ये चीज देखी जाती है। सोर थ्रोट कॉमन कोल्ड में मिलेगी। एलर्जिक राइनाइटिस में थ्रोट में इरिटेशन मिल सकता है, लेकिन सोर थ्रोट जैसे जो प्रॉपर छिला हुआ लगना, जलते रहना गले में, वो चीज नहीं होता है। तो डायग्नोसिस जैसे हम लोग करेंगे तो फिर यही सारे सिम्टम्स देखेंगे, फीवर है कि नहीं वो देखेंगे, इचिंग है कि नहीं वो देखेंगे। फिर उसके बाद में अगर एलर्जिक राइनाइटिस की हम डायग्नोसिस बनाते हैं, तो हमेशा जैसे एक ऐसा नहीं कि बस उसको एंटी हिस्टामिन दे के घर भेज दिया, उसको एजुकेट करना है, क्योंकि ये 5 दिन की बीमारी नहीं है कि 5 दिन की हमने दवा दिया खत्म हो गई। ये लाइफ लॉन्ग उसके साथ रहने वाली, और अगर पेशेंट को हमें अपने पास लाइफ लॉन्ग रखना है तो उसको पूरा कॉम्प्रिहेंसिव ट्रीटमेंट देना होगा। उसको बताना होगा कि भाई आपके ये बीमारी है, और इसको आप कंट्रोल कैसे करेंगे, कैसे इसके सिम्टम्स को कम करेंगे, कैसे जो बीच बीच में अटैक्स आते हैं उनकी फ्रीक्वेंसी को कम करेंगे, और कैसे इसको हम आगे प्रोग्रेस नहीं करने देंगे कि ये एलर्जिक राइनाइटिस से कुछ और बन जाए, जैसे पॉलिप्स हो गया, या अस्थमा हो गया, या स्लीप एपनिया हो गया। तो कैसे ये बढ़ने नहीं पाए। भाई है तो ठीक है, कंट्रोल रहे, और पेशेंट की प्रोडक्टिव लाइफ मेंटेन रहे, वो अपना काम कर सके, अपनी पढ़ाई कर सके। और डिजीज फिर क्या है कि ओवर द टाइम, अगर लॉन्ग टर्म तक पोलन एक्सपोजर वगैरह है, या फिर और जिस चीज से एलर्जी है उसको हम लोग कम करते हैं, तो फिर एलर्जिक राइनाइटिस कम भी हो जाती है। और जैसे बहुत से पेशेंट हैं उनको हम लोग थेरेपीज भी देते हैं, इम्यूनोथेरेपी आज की डेट में हमारे पास अवेलेबल है। तो इम्यूनोथेरेपी से भी अच्छे रिस्पॉन्सेज आते हैं, और खास करके जैसे जो कॉमन वाली हम लोगों ने डिस्कस किया, जो डस्ट माइट्स वाली एलर्जी, उसमें बहुत ही अच्छे रिस्पॉन्सेज रहते हैं। उससे फिर जो पेशेंट का इम्यून सिस्टम है वो मॉडिफाई हो जाता है। तो इम्यूनिटी की अगर बात करें तो TH1 और TH2, टी हेल्पर सेल टाइप 1, टी हेल्पर सेल टाइप 2, ये दो तरीके की मेनली इम्यूनिटी इन्वॉल्व रहती है एलर्जिक रिएक्शंस के अंदर, जिसमें कि TH1 जो होती है वो पॉजिटिव रहती है, मतलब वो एलर्जिक राइनाइटिस को प्रिवेंट करती है, और TH2 जो होती है वो सिम्टम्स को बढ़ाती है। तो हमें कैसे भी करके TH2 को TH1 में ले जाना होता है। इम्यूनोथेरेपी उसके लिए एक इम्पॉर्टेंट टूल है। बाकी एलर्जी का अच्छा कंट्रोल, एलर्जन से अवॉइडेंस, ये दोनों भी TH2 को TH1 में कन्वर्ट करती है। कई सारे क्वेश्चन है जो हमने अभी ऑलरेडी डिस्कस किया, छींकना, नोज ब्लॉकेज होना, आंख में लाली होना, खुजली होना, ये सब चीज अगर मिल रही है तो हम डायग्नोसिस बनाते हैं एलर्जिक राइनाइटिस का। ऑब्वियसली फीवर नहीं है, और लॉन्ग टर्म से चली आ रही है प्रॉब्लम। लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि हमें उसके साथ में ध्यान देनी चाहिए, जैसे अगर यूनिलैटरल प्रॉब्लम पेशेंट बता रहा है, कह रहा है मैं सिर्फ एक ही तरफ से नाक से पानी आ रहा है,
तो और लॉन्ग टर्म भी चलता है भाई, एक तरफ नाक से पानी आ रहा है, लंबे टाइम से आ रहा है। ऐसा हमने कई पेशेंट्स देखे हैं जो कि एक्चुअली एलर्जिक राइनाइटिस के नहीं थे। फर्दर वर्कअप करने पे उनको सीएसएफ राइनोरिया निकला। तो सीएसएफ राइनोरिया क्या है कि उसको तो फिर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप एंटी एलर्जिक दें, आप स्टेरॉइड दें, आप कुछ भी दें, उसको वो पानी बहते ही रहेगा, कभी कम बहेगा कभी ज्यादा बहेगा, वो अपने आप से मैनेज होता है क्योंकि वो तो सीएसएफ है। सीएसएफ अपने प्रेशर से, जितना ज्यादा प्रेशर होगा और जितना ज्यादा लीकेज होगी उतना ज्यादा ड्रेनेज होगी। पेशेंट प्रेशर लगाएगा, ज्यादा कफ करेगा, तो उसको वहां से लीकेज होगी। तो वो एक ऐसी कंडीशन है जो कि हमेशा ध्यान रखनी चाहिए। भले कॉमन प्रॉब्लम्स हमारे पास आ रही हैं, लेकिन अनकॉमन भी डायग्नोज नहीं करनी है हमें, उसके पेशेंट के ऊपर नहीं थोपना है, लेकिन अपने दिमाग में हमेशा रखना है। तब वही हमें डिफरेंशिएट करेगा एक मेडिकल स्टोर वाले में और एक डॉक्टर के बीच। मेडिकल स्टोर वाले भी इलाज कर लेता है, पेशेंट जाता है बोलता है छींके आ रही, वो ऐसे 2 गोली काट के उसको पत्ते में से देता है, पेशेंट ठीक हो जाता है। बट उसको नहीं पता कि आगे क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो हमारा काम क्या है कि हमें जो चीज है उसका तो इलाज करना ही करना है, और उसके आगे क्या हो सकता है उसको हमेशा दिमाग में रखना है। और हो सके तो पेशेंट को जब लगे कि ज्यादा चांसेस है तो बताना भी है। कभी डराने की जरूरत नहीं है पेशेंट को कि अरे एलर्जिक राइनाइटिस है, तुम्हें पॉलिप हो जाएगा, तुम्हारे स्लीप एपनिया हो जाएगी। बट पेशेंट को धीरे धीरे करके गाइड करना जरूरी है कि हाँ भाई, ये ऐसी प्रॉब्लम है कि आपको इसका इलाज प्रॉपर करना है, नहीं करने से बढ़ती भी है। अगर खुद से पूछ रहे क्या हो जाता है डॉक्टर साहब बढ़ के क्या, तब आप जरूर बताइए। लेकिन हर एलर्जिक राइनाइटिस के पेशेंट को इतनी चीजें बताने की जरूरत नहीं कि आपको ये हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो और भी चीजें जैसे थिक येलो नेजल डिस्चार्ज है। नॉर्मली एलर्जिक राइनाइटिस में क्या क्लियर डिस्चार्ज रहता है, किसी किसी को वाटरी रहता है, किसी किसी को थोड़ा सा विसिड, थोड़ा सा चिपचिपा टाइप का रहता है, लेकिन ग्रीनिश नहीं रहता है। ग्रीनिश आ रहा है और गाढ़ा ग्रीनिश आ रहा है, मतलब कहीं ना कहीं कुछ पुरलेंस हो गई है, कुछ इन्फेक्शन हो गया है। तब वहां के ऊपर क्या है, हमारा जो एलर्जिक राइनाइटिस का ट्रीटमेंट है वो उसका भला नहीं करेगा। तब हमें वहां पे उसका स्पेसिफिक ट्रीटमेंट देना है। या फिर क्या है कि उसको बहुत ज्यादा बलगम पीछे गले में आ रहा है, तो वो भी कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है कि उसको फोर्स नेजल ड्रिप हो रही है। फिर उसको अगर कान में दर्द हो रहा है साथ में, या उसको चेहरे पे दर्द हो रहा है, या सुनपन आ रहा है, जैसे हमारे पास म्यूकर माइकोसिस आते थे, ब्लैक फंगस, तो उसमें भी ऐसे ही प्रेजेंट करते थे। नाक बह रही है, नाक थोड़ी ब्लॉक हो रही है, फिर उनको थोड़ी नमनेस शुरू हो जाती है फेस पे, और पेन कान में फेस पे शुरू हो जाता है। वो इनिशियल टाइम रहता है जब वो बीमारी नर्व्स को पकड़ रही होती है। एक बार जब प्रॉपरली पकड़ लेती है तो फिर तो वो एंडोब्राइटिस ऑब्लिटरेंस करा देती है। एंड आर्टराइटिस ऑब्लिट मतलब जो वेसल्स होती हैं उसका जो इनर लेयर होती है उसको थ्रोम्बोस कर देती है। तो वो होने के बाद फिर क्या, फिर तो हमारा ट्रीटमेंट बहुत काम नहीं कर पाता है, फिर तो साल्वेज ही होती है। लेकिन अगर इनिशियल टाइम में हमने उसको असेस कर लिया तो हम इस चीजों को, जो प्रोग्रेस है उसको हॉल्ट भी कर सकते हैं। फिर अगर नाक से ब्लीडिंग हो रही है, एलर्जिक राइनाइटिस में नोज ब्लीडिंग हो सकती है कि नहीं हो सकती है? हो सकती है। अगर पेशेंट को जैसे मान लीजिए एलर्जिक राइनाइटिस है, नोज के अंदर ब्लड सप्लाई ऑलरेडी बढ़ी हुई है और खुजली बहुत हो रही है, तो वो उंगली डाल रहा है, खुजली कर रहा है। बहुत से पेशेंट है वो ब्लो करने की कोशिश करते हैं, बहुत कस कस के नाक छिनक रहे हैं, तो रगड़ से थोड़ा सा ब्लीड हो सकता है। लेकिन अगर ऐसा बार बार हो रहा है तो फिर हमें सोचना पड़ेगा कि कुछ और भी हो सकता है। जैसे मान लीजिए कि अभी परसों ही हमारे पास एक पेशेंट आया, बच्चा था अराउंड 13 ईयर्स का, तो उसको नाक बहते रहती थी, बंद ही नहीं होती थी। नाक बह रही है तो बह रही है। फिर उसको साफ किया, थोड़ी देर बाद फिर नाक भर गई उसके। कभी कभी बीच में पीली हरी हो जाती थी, नहीं तो मोस्टली क्लियर ही रहती थी। तो उसको असेस करने पे पता चला कि उसको नोज के बैक साइड में एंजियोफाइब्रोमा ट्यूमर है। तो अगर ये चीजें हो रही हैं, अगर बहुत ज्यादा नेजल ब्लीडिंग हो रही है और हमारे ट्रीटमेंट से रिस्पांस नहीं आ रहा है, तो हमें दूसरी चीजों के बारे में भी सोचना चाहिए। स्मेल अगर जा रही है बंदे की, तो वो भी इंडिकेट करता है कि कहीं ना कहीं ऑल्फैक्टरी म्यूकोसा के पास में प्रॉब्लम पहुंच गई है। एलर्जिक राइनाइटिस में भी स्मेल कम हो सकती है, लेकिन बहुत ज्यादा स्वेलिंग होने पर ही होगी। नहीं तो क्या है, नोज ब्लॉक हो गई अगर, तो फिर जाहिर सी बात है, जब नोज ब्लॉक है स्मेल अंदर जाएगी नहीं, तो फिर उसको कुछ अरोमा जाएगा नहीं, तो स्मेल नहीं पता चलेगी। लेकिन ये लेटर केसेस में होता है जब ऑल्फैक्टरी म्यूकोसा ही स्वोलन हो जाती है, एडिमेटस हो जाती है,
या स्फीनोइथमोइडल रिसेस जो नोज का बैक वाला एरिया होता है जहाँ पे सेंसर्स होते हैं स्मेल के, वहां तक एलर्जी पहुंच जाती है तभी स्मेल जाती, नहीं तो नॉर्मली नहीं जाती। बर्निंग आईज है अगर और ड्राइनेस है उसके अंदर में, तो बर्निंग तो नहीं, नॉर्मली क्या है जब एलर्जिक राइनाइटिस होती है तो उसके अंदर में इचिंग होती है, बर्निंग नहीं होती और ड्राइनेस नहीं होती। कहीं ना कहीं ये इन्फेक्टिव कंजंक्टिवाइटिस इंडिकेट कर सकती है। फोटोफोबिया है, अगर कई बार पेशेंट्स को ना माइग्रेन रहता है, तो माइग्रेन में सिर्फ सर में दर्द नहीं होता, माइग्रेन में ऑटोनॉमिक सिम्टम्स भी आते हैं, और ऑटोनॉमिक सिम्टम्स में एक सिम्टम है नाक में डिस्चार्ज बनना, पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम नाक में डिस्चार्ज कराता है। तो अगर नाक में डिस्चार्ज आ रहा है, एक आध बार उसने छींक दिया तो हम तो एलर्जिक राइनाइटिस की तरफ चले जाएंगे। लेकिन अगर पेशेंट साथ में फोटोफोबिया बता रहा है, साथ में वो ब्राइट लाइट से डिस्कम्फर्ट यानी फोटोफोबिया बता रहा है, साथ में उसको हेडेक भी हो रहा है, तो उसको हमें माइग्रेन के बारे में भी सोचना है। अगर पेशेंट फीवर भी बता रहा है तो हमें मेनिंजाइटिस के बारे में भी सोचना है। तो कई चीजें हैं जो हमें अपने दिमाग में रखनी है, किसी से बताने की जरूरत नहीं है, बट जब भी हम पेशेंट देख रहे हैं तो एट द बैक ऑफ माइंड हमें उसके बारे में सोचना चाहिए।